इसका काम। माउस ने बीच में ही धोखा दे दिया दोस्तों। वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आज हम करने वाले हैं डेल MS116 USB माउस की अनबॉक्सिंग। तो देरी किस चीज़ की, आइए करते हैं इसकी शुरुआत। तो ये है बॉक्स हमारे सामने, जो मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर करा था और हर बार की तरह पैकिंग काफ़ी अच्छी करी हुई है। माउस रिवील करने के लिए लेट्स अनपैक इट। मिल गया एज टेप रिमूव करने के लिए, और ये जो आवाज़ होती है दोस्तों टेप रिमूव करने की, कचर कचर, ये बताती है कि पैकिंग की क्वालिटी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, जो बहुत अच्छी बात है। तो हमारी तरफ से अमेज़ॉन के लिए एक थम्स अप तो डेफिनेटली बनता है। मैं टाइम लैप्स में इसे जल्दी से अनबॉक्स कर देता हूँ। ये रहा MS116 माउस का बॉक्स, जिस पर दी गई है डेल की ऑफिशियल ब्रांडिंग और माउस की एक पिक्चर। इस प्रोडक्ट पर दोस्तों आपको मिलती है 3 इयर्स वारंटी एश्योरेंस फ्रॉम डेल। बॉक्स की फिनिश काफ़ी अच्छी है और एकदम सॉलिड है। सस्ते माउस के बॉक्सेस की तरह तो बिल्कुल भी नहीं है, जो नाजुक से होते हैं। बॉक्स के नीचे चाइनीज़ में कुछ लिखा हुआ है। अगर आप लोगों को ये पढ़ना आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। साइड में भी चाइनीज़ में लिखा हुआ है, कहीं तो इंग्लिश में लिखना चाहिए था ना। हाँ, ये रहा लेबल, जिसमें मेंशन है बॉक्स कंटेंट्स मैन्युफैक्चरिंग यूनिट एंड प्राइसिंग डिटेल्स। MRP तो 650 रुपीज़ प्रिंट है, बट ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा अराउंड 250 to 300 रुपीज़। लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ, तो आप उस पर चेकआउट कर सकते हैं। ये मेड इन चाइना है, एंड जैसा आप जानते हैं कि चाइनीज़ प्रोडक्ट्स कहीं ना कहीं हमारी लाइफ का हिस्सा बन ही गए हैं। यू कांट अवॉइड देम नो मैटर हाउ हार्ड यू ट्राई, बिकॉज almost all of the frequently and commonly used essential electronic products are manufactured in China since ages and delivered to the world. देखते हैं इस ऑफिशियल एडहेसिव सील के नीचे क्या है। तो इसके अंदर निकला है एक और बॉक्स। इस बॉक्स पर भी प्रिंट है डेल का लोगो, प्रोडक्ट का सीरियल नंबर और बाकी की डिटेल्स। नीचे प्रिंटेड है पैकेजिंग स्टैंडर्ड्स के कुछ और लोगो। फाइनली इस बॉक्स को खोलते हैं। तो इस प्लास्टिक पैकेजिंग में फाइनली हमें माउस दिख गया। 3 कार्डबोर्ड बॉक्स के नीचे ये फाइनल पैकेजिंग माउस को सेफली आप तक पहुंचा देगी। हैट्स ऑफ टू अमेज़ॉन। एक पेपर भी निकला है इसमें से दोस्तों, जो है एनवायरनमेंट सेफ्टी एंड रेगुलेटरी इंस्ट्रक्शंस, जिसमें लिखा हुआ है एनवायरनमेंट को सेफ एंड क्लीन रखने की इंफॉर्मेशन। इसको हम साइड में रख देते हैं। माउस को इस प्लास्टिक पैकेजिंग से भी बाहर निकालते हैं।
कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों माउस। ये प्योरली प्लास्टिक बॉडी का है, काफ़ी अच्छी फिनिश दी गई है एजेस पर। माउस व्हील स्मूथ है, सस्ते माउस से फार बेटर। और नीचे प्रिंटेड है कुछ स्टैंडर्ड आइकन्स, और ये रहा हमारा ऑप्टिकल सेंसर। इसमें मिलता है आपको अटैच्ड यूएसबी केबल जिसकी लेंथ है 1.8 मीटर्स। बाकी इसकी जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो ये हैं। रेजोल्यूशन है 1000 डॉट्स पर इंच। कनेक्टिविटी है वायर टाइप की। इंटरफेस है यूएसबी। वेट है इसका 413 ग्राम्स। कलर ब्लैक है और मूवमेंट डिटेक्शन होता है ऑप्टिकल सेंसर की मदद से। इसमें दोस्तों RGB लाइट्स नहीं है क्योंकि ये एक सिंपल माउस है। RGB के लिए आपको एक गेमिंग माउस लेना होगा। इस माउस के लुक्स के बारे में आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बारी आ गई है इसको प्लग करने की। लेट्स स्विच टू आवर डेस्कटॉप। इस पुराने माउस को पोर्ट से रिमूव करते हैं। ये मैं यूज़ कर रहा था इंटेक्स का PS2 माउस, जिसने काफ़ी टाइम तक साथ दिया। और अब करेंगे इसको नेक्स्ट जेन माउस से रिप्लेस। पुराने माउस को अलविदा कहते हैं और नए माउस का शुभारंभ करते हैं। वायर को खोलकर मैं प्लग करता हूँ। कंपैटिबिलिटी की बात करें तो USB 2.0 या USB 3.0 दोनों ही पोर्ट कंपैटिबल हैं इस माउस के लिए। आप इन दोनों में से किसी भी पोर्ट में इसको कनेक्ट कर सकते हैं। केबल मैनेजमेंट को इग्नोर करना दोस्तों। आगे आने वाले व्लॉग्स में इसमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगी आप सबको। तो हमने कर दिया ये माउस कनेक्ट अपने PC के साथ। तो टेस्ट करते हैं इसको। माउस कर्सर में एक नई जान आ गई है दोस्तों। कोई फ्रेम लैग नहीं दिख रहा मूवमेंट में, ये काफ़ी अच्छी बात है। आप इस माउस को अपने लैपटॉप, डेस्कटॉप, PC के साथ भी यूज़ कर सकते हो। तो ये काफ़ी आइडियल, अफोर्डेबल एंड रिलायबल चॉइस है फॉर ऑल एनवायरनमेंट। ये थी हमारी आज की वीडियो। आप लोग लाइक्स और कमेंट्स कम कर रहे हो दोस्तों, प्लीज़ थोड़ा लाइक ज़्यादा करवाओ। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो। एंड जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा या जो लोग नए हैं इस चैनल पर, प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस आने वाली हैं, तो जल्दी से बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एंड एज ऑलवेज अपने सपनों को पूरा करने के लिए आज से ही मेहनत करो, क्योंकि कल वो बस एक बहाना है।